दोस्तों कुछ ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स जिनको सुनने के बाद आप हैरान रह जाएंगे। फैक्ट नंबर 3, अभी हाल ही में एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार अर्थ की टोटल कीमत को कैलकुलेट किया गया है जो कि लगभग 5000 ट्रिलियन डॉलर आई है। फैक्ट नंबर 2, 1911 में जेनिटी नाम की ट्रेन 104 पैसेंजर्स के साथ रहस्यमय तरीके से गायब हो गई जिसका पता आज तक कोई नहीं लगा पाया। फैक्ट नंबर 1, आप जो इस फोटो में साबुन देख रहे हैं वो इस दुनिया का सबसे महंगा साबुन है जिसे सोने और हीरे के पाउडर से बनाया गया है और इसका प्राइस 2 लाख रुपए है। और दोस्तों ऐसी और इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।